मैं ठीक हूँ, टेंशन मत लीजिए, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। मैं उनके लिए लेके आई हूँ जिन्हें सूखी खांसी रहती है। देखिए, नॉर्मल खांसी जब होती है तो आप सर्दी खांसी वाली में आप टैबलेट ले लेते हो या कोई काढ़ा पी लेते हो, लेकिन जब सूखी खांसी होती है तो बहुत परेशान करती है, काफ़ी लंबी चलती है ना, और इतना इरिटेशन होता है, सामने वाला भी परेशान होता है और खुद भी परेशानी होती है। तो जिन्हें भी सूखी खांसी है उनके लिए मैं रामबाण इलाज लेकर आई हूँ। जी हाँ, रामबाण इलाज बहुत ही आसान है। आपको क्या करना है, सिर्फ 5 बादाम रात को पानी में भिगो कर रख दीजिए और सुबह उनका छिलका निकाल दीजिए। क्या करना है, 5 बादाम पानी में रात को भिगा दीजिए, सुबह उनका छिलका उतार दीजिए और फिर उन्हें पीस लीजिए, उसका पेस्ट बना लीजिए और मिश्री होती है ना, जो मिश्री के साथ मिला के खा लीजिए कुछ ही दिनों में। अब ये नहीं कहूँगी कि देखो, ये कुछ चीज़ें होती जिनमें टाइम लगता है, कुछ चीज़ें क्विक हो जाती है, मैं क्लियर बताऊंगी, क्योंकि देखो लंबी खांसी होती है थोड़ा टाइम लग सकता है, हो सकता है, देखो सबका अलग अलग सिस्टम होता है, किसी को 1 दिन में फ़र्क होता है, किसी में 2 दिन में, किसी को 3 दिन में। तो आप ये रेमेडी ट्राई कीजिए, बहुत ही जल्द आपको सूखी खांसी से छुटकारा मिल जाएगा, आपकी टेंशन दूर हो जाएगी। ओके, अगर मेरी वीडियो आपको पसंद है इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे कमेंट बॉक्स में जाके अपने एक्सपीरियंस बताना बिल्कुल ना भूलें। ओके, और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिन्होंने नहीं किया वो लोग, बार बार कहती हूँ, नए लोग मुझे सब्सक्राइब करें। ओके, बाय, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।